हेलो स्टूडेंट्स, आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो क्या आपने भी अपना क्लास 11th वेस्ट कर दिया है, या आपको ऐसा लगता है कि आपने वेस्ट कर दिया, आपने उतनी पढ़ाई नहीं की जितनी आपको करनी चाहिए थी, और अब आपको क्लास 12th में डर लग रहा है, जेई के लिए डर लग रहा है, कॉन्फिडेंस नहीं है, क्योंकि समझ में नहीं आ रहा है कि अब एक साल वेस्ट होने के बाद 2 साल की पढ़ाई एक साल में कैसे करें। तो आप स्ट्रेस मत लीजिए, इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा जेई अभी भी कैसे पॉसिबल है, और आपको रोड मैप भी दूंगा आपको कैसे कैसे आगे बढ़ना है। ठीक है, तो स्ट्रेस मत लीजिए और इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले मैं आपको एक रियलिटी चेक देना चाहता हूँ। प्रॉब्लम को फिक्स करने के पहले हमें प्रॉब्लम पता होना चाहिए और उसको अक्नॉलेज करने की पावर भी होनी चाहिए हमें। ठीक है, तो बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपने अपना क्लास 11th को वेस्ट कर दिया, तो उसके मोटे मोटे 3-4 मेजर रीजंस होते हैं। जैसे पहला रीजन होता है कि आपने ये मेंटालिटी रखी, ये सोच रखी कि अभी तो बहुत टाइम है, कल कर लेंगे, या अभी बहुत टाइम है, बाद में कर लेंगे। ऐसा करते करते आपका पूरा 11th ही निकल गया और आपने रियलाइज ही नहीं किया। आप हमेशा ये सोचते रहे कि कल कर लेंगे, बाद में कर लेंगे, क्योंकि अभी तो बहुत टाइम है। ये एक बड़ा रीज़न होता है एक्चुअली लोगों का, स्टूडेंट्स का क्लास 11th वेस्ट करने के लिए। दूसरा जो रीज़न होता है कि सर हमने बोर्ड्स और स्कूल की पढ़ाई में इतना ध्यान दिया कि हम जेई को उतना टाइम नहीं दे सके। ये भी एक बड़ा कन्फ्यूजन होता है स्टूडेंट्स को कि कैसे मैनेज करें। सर बोर्ड्स में भी तो 75% लाना ही है, जेई भी क्रैक करना है, तो हमने स्कूल और बोर्ड्स में ज़्यादा फोकस किया, जेई पे ध्यान नहीं दिया, या जेई के बारे में उतना पता ही नहीं था सर क्लास 11th में, अब जाके पता चल रहा है और थोड़ा सा डर लग रहा है। ये भी एक मेजर रीज़न है स्टूडेंट्स का, जिससे उनको लगता है कि उनका क्लास 11th वेस्ट हो गया। तीसरा जो सबसे बड़ा रीज़न और जो सबसे खराब रीज़न है आज के टाइम पे, वो है सोशल मीडिया का डिस्ट्रैक्शन। इंस्टाग्राम हो, स्नैपचैट हो, रेडिट हो, ट्विटर हो, या नेटफ्लिक्स हो। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो डिस्ट्रैक्टेड होते हैं, हमेशा सोशल मीडिया साइट्स पे एक्टिव होते हैं, और वो बहुत ज़्यादा वक्त आपका ख़राब कर देता है। आपको पता भी नहीं चलेगा रील स्क्रॉल करते करते कब घंटों बीत जाते हैं, और आपका पूरा दिन, पूरा साल, पूरा हफ्ता बर्बाद हो जाता है। तो वो एक रीज़न हो सकता है। और जो चौथा रीज़न होता है कि सर 11th इतना टफ लगा 10th के बाद कि हमने गिव अप ही कर दिया। ये भी एक वैलिड रीज़न है एक्चुअली। बहुत स्टूडेंट्स को 11th काफ़ी टफ लगने लगता है 10th के बाद, जैसे वो जेई का प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं, और उसके बाद वो गिव अप कर देते हैं। तो ये मोटे मोटे चार ऐसे रीजंस हैं जिससे हो सकता है कि आपने अपना 11th वेस्ट कर दिया हो। ठीक है, तो अब 11th तो वेस्ट हो गया, अब उस पर और डिस्कशन करके या और अपना मूड खराब करके कुछ मिलने वाला नहीं है। अब आगे का हम देखते हैं कि आगे का गेम प्लान क्या होगा, कैसे हम 11th क्लास और 12th क्लास को कंबाइन करके अब पढ़ेंगे, क्योंकि अब वक्त आपके पास एक साल है और आपको पढ़ाई 2 साल की करनी है। तो उसके लिए मेरे पास कुछ स्टेप्स हैं। ठीक है, जो स्टेप नंबर 1 है वो ये है कि अभी आपको पहले 12th के चैप्टर्स और टॉपिक्स पे फोकस करना है। ये आप ध्यान रखिए। मुझे पता है 11th वेस्ट हो गया, 11th कमजोर रह गया आपका बेसिक, 12th में थोड़ी दिक्कत आएगी, दैट इज फॉर श्योर। लेकिन अभी आपके पास ऑप्शन नहीं है। 12th का जो सिलेबस है वो 55 to 60% ऑफ द पेपर होता है। तो आपको 12th पे अभी फोकस करना है, क्योंकि 60% सिलेबस आपका 12th से ही होगा, 40% ऑब्वियसली आपका क्लास 11 से आता है। तो आपको 12th पे फोकस रखना है, 12th से फोकस नहीं हटाना है। ये सोचिए कि अब मैं 11th से वापस स्टार्ट करूंगा तो ना आपका 11th हो पाएगा, ना आपका 12th हो पाएगा। लेकिन साथ साथ स्टेप नंबर 2 ये है कि साथ साथ आपको 11th के बैकलॉग को क्लियर करना है। जो 11th के हाई वेटेज चैप्टर्स हैं, सब्जेक्ट्स हैं, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। ये भी बताऊंगा कौन से बुक से हमें पढ़ना है। तो जो हाई वेटेज चैप्टर्स है क्लास 11th के, उनको 12th के साथ साथ करो आप। तो 12th भी आप पढ़ रहे हो, और थोड़ा थोड़ा टाइम निकाल के आप साथ में 11th के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो हैं, जिनके ज़्यादा वेटेज हैं, उसको भी आपको कवर करना पड़ेगा। जो थर्ड स्टेप है वो मैं आपको बताता हूँ कि कैसे 3 से 4 महीने के अंदर आप अपना पूरा 11th के बैकलॉग को क्लियर कर दोगे, सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक्स के साथ। तो जो अभी से आप गिन लो, 3 से 4 महीने आपको लगेंगे पूरा 11th के बैकलॉग को क्लियर करने के लिए। और ऑब्वियसली ये 12 के साथ साथ चलना चाहिए। मतलब जब मैं 11th का शेड्यूल दे रहा हूँ तो साथ में आप 12th भी पढ़ रहे होगे, ऐसा नहीं कि आप पूरा दिन 11th ही पढ़ रहे हो, तो उसमें बहुत लेट हो जाएगा फिर आपका।
पहला मंथ जो है जो आपको 11th में कवर करना है, फिजिक्स में आपको आप कवर कर सकते हो मैकेनिक्स के पार्ट को। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है मैकेनिक्स, और अच्छी बात यह कि फॉर्मूला बहुत कम है मैकेनिक्स में। मैकेनिक्स में फॉर्मूला लगभग गिने चुने फॉर्मूले हैं, एक ही फॉर्मूला, दो ही फॉर्मूला, तीन ही फॉर्मूले पे पूरा मैकेनिक्स चलता है। एप्लीकेशन बेस्ड ज्यादा है, इसलिए उस पर बहुत अच्छे क्वेश्चंस बनकर आते हैं जेई नीट और एडवांस्ड में भी, सीटी में भी। उसके बाद केमिस्ट्री में आप पहले मंथ में बेसिक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ लो, वो बहुत इंपॉर्टेंट है और आपका आपका जल्दी भी हो जाएगा। और मैथमेटिक्स में आप अलजेब्रा पढ़ लो क्लास 11th का फर्स्ट मंथ में। ये हो गया आपका पहला महीना। जब आप दूसरे महीने में जाओगे तो आप फिजिक्स में आप थर्मोडायनामिक्स और वर्क पावर एनर्जी पढ़ लो 11th का। ठीक है, वो आपको ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो आप कवर कर लोगे तो आपका 11th ऑलमोस्ट हो जाएगा। केमिस्ट्री से आप केमिकल इक्विलिब्रियम इस चैप्टर को कवर कर सकते हो, और मैथमेटिक्स में आप फंक्शन एंड ट्रिग्नोमेट्री को पढ़ लो। ट्रिग्नोमेट्री बड़ा चैप्टर है, फंक्शन भी बड़ा और इंपॉर्टेंट है, यहाँ से अच्छे क्वेश्चंस बनकर आते हैं, ये सब इंपॉर्टेंट है। जो तीसरा महीना है, जो आखिरी महीना है 11th के बैकलॉग को क्लियर करने का, उसमें आप मॉडर्न फिजिक्स पढ़ लो। ठीक है, केमिस्ट्री में कोऑर्डिनेशन कंपाउंड पढ़ लो, और मैथमेटिक्स में प्रोबेबिलिटी और इंटीग्रेशन पढ़ लो। तो ये 3 महीने में आपका 11th का जो बैकलॉग है वो पूरा क्लियर हो जाएगा, और आप साथ साथ आई होप 12th की भी पढ़ाई कर रहे होगे। ठीक है, चौथा महीना ये होता है कि आप अपना पूरा 11th रिवाइज कर लो। आपने 3 महीने जमकर पढ़ाई कर ली, अब चौथा जो महीना, जो आपके वीक टॉपिक जो रह गए होंगे, जिनका वेटेज इतना नहीं है, बट फिर भी आप उसको एक बार देख सकते हो, तो आपका 4 महीने में 11th का बैकलॉग क्लियर हो जाएगा। ठीक है, अगले 1 साल तक क्या स्टडी स्ट्रैटेजी रहेगी हमारी, हम कैसे पढ़ेंगे, मैं आपको पूरा डे का स्केड्यूल दे देता हूँ। आपकी दिन की शुरुआत जो है, सुबह के 3 से 4 घंटे आपको 12th स्टैंडर्ड पढ़ना है। ठीक है, आप 12th स्टैंडर्ड पढ़ रहे हो, रिवाइज कर रहे हो, कॉन्सेप्ट समझ रहे हो, या पीवाई क्यू सॉल्व कर रहे हो, ये सारी चीजें सुबह 3 से 4 घंटे में आपका 12th स्टैंडर्ड का सिलेबस आ जाता है। उसके बाद आता है आपका आफ्टरनून का 2 से 3 घंटा, जो आपका दोपहर के 2 से 3 घंटे हैं, उसमें आपको जेई के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने, एग्जैक्ट जेई मेंस के या जेई एडवांस के पीवाई क्यूज आपको प्रैक्टिस करने हैं। उसका शाम का जो 2 घंटा है वो आप 11th के बैकलॉग को दे दो। ठीक है, तो सुबह का 3 से 4 घंटा आपको 12th को देना है, दोपहर से 2 से 3 घंटे आपको जेई को देना है, मतलब पीवाई क्यूज को देना है, और शाम के 2 घंटे को आपको 11th देना है, और रात के 1 घंटे को आपको एक मॉक टेस्ट जरूर देना है। तो ये अगर आप पूरा दिन फॉलो करोगे तो आपका पढ़ाई बहुत अच्छे से हो जाएगा, बहुत स्मूथली हो जाएगा, और 11th वेस्ट करने के बावजूद आपका 11th 12th दोनों एक साथ हो जाएगा। और कुछ चीजें ध्यान रख लो यार, अब टाइम वेस्ट नहीं कर सकते, एवरी आवर मैटर्स। यहाँ से अगर आप टाइम वेस्ट करोगे तो यहाँ से कोई आपका कमबैक होना पॉसिबल नहीं है। अगर आपको एकेडमिक कमबैक करना ही है तो आपको एवरी आवर मैटर, आपको ऐसा पढ़ाई करना पड़ेगा कि आप हर घंटे को अपना आखिरी घंटा समझकर, एग्जाम के 1 घंटा पहले समझकर आप पढ़ो, फोकस होके पढ़ो, डिस्ट्रैक्शन से दूर रहो। सबसे पहले एनसीईआरटी पढ़ो। एनसीईआरटी पढ़ने के बाद आप रेफरेंस बुक पे जा सकते हो, जैसे एच सी वर्मा है, एन अवस्थी है, या मैथमेटिक्स के लिए सेंगेज की बहुत अच्छी बुक आती है, ये सारी बुक्स को आप पढ़ सकते हो। और पीवाई क्यूज को डे 1 से ही आपको सॉल्व करना है। पीवाई क्यूज अगर आप डे 1 से सॉल्व करोगे तो आप में कॉन्फिडेंस बना रहेगा। अब क्वेश्चन ये है कि सर जेई एडवांस पॉसिबल है क्या? मुश्किल है लेकिन पॉसिबल है, इम्पॉसिबल तो नहीं है। देखो, पॉसिबल है लेकिन बहुत मुश्किल है। ऑब्वियसली 1 साल पढ़ के जेई एडवांस बिल्कुल आसान नहीं है, लेकिन कंसिस्टेंसी कैन बीट इंटेलिजेंस। अगर आप कंसिस्टेंटली हार्ड वर्क कर रहे हो तो आप अपने किसी और के कोई भी इंटेलिजेंट स्टूडेंट को बीट कर सकते हो। खैर, आपकी मेंटेलिटी दूसरों को बीट करने की नहीं होनी चाहिए। यू शुड थिंक टू हाउ यू कैन अचीव rather than beating others। तो जेई एडवांस थोड़ा टफ है, लेकिन ऑब्वियसली पॉसिबल है। मैं ये नहीं कहूंगा कि इम्पॉसिबल है, ऐसा नहीं होता, पॉसिबल होता है। बट उसके लिए आपको इन डेप्थ पढ़ाई करनी पड़ेगी, कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग आपको लाना पड़ेगा, और प्रॉब्लम सॉल्विंग पे आपको वहां से फोकस करना पड़ेगा। अगर आप जेई एडवांस के बारे में सच में अभी सीरियस हो, 11th अगर आपका अच्छा नहीं गया उसके बावजूद आप सीरियस हो, तो मैं रेकमेंड करूंगा फिजिक्स में आई इरोडो को सॉल्व कर सकते हो। एम एस चौहान आप सॉल्व कर सकते हो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए, और सेंगेज के लिए जी तिवानी की मैथमेटिक्स की बहुत अच्छी बुक आती है एडवांस के लिए,
आप उसको भी सॉल्व कर सकते हो। और आपको हर हफ्ते एनटीए का जो अभ्यास है, ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज, उसको देना है। एवरी वीक आपको मॉक टेस्ट देना है और उसको अच्छे से एनालाइज करना है, वीकनेस देखना है, कौन से टॉपिक में आप गलत कर दे रहे हो, एक्यूरेसी क्या है, स्पीड क्या है, और वो सब। और इम्पोर्टेंट बात, कोई शॉर्टकट नहीं। बैठो, नहीं समझ में आ रहा है तो उस टॉपिक को टाइम दो, टॉपिक को गहराई से समझो, कहाँ अप्लाई होता है, कब अप्लाई होता है, कब अप्लाई नहीं होता है, इसकी क्लैरिटी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, तो अगर आप एक ईयर तक कंसिस्टेंट रहोगे तो मैं कहता हूँ आईआईटी भी क्यों नहीं, वो भी पॉसिबल है। मुश्किल है बट पॉसिबल है। आपको क्या करना है, एक साल तक कंसिस्टेंट रहना है। ठीक है, देखो बहुत सारे जेई के टॉपर्स हैं जिन्होंने 11th वेस्ट किया। ऐसा नहीं है कि सब एकदम परफेक्ट होता है, रोज पढ़ते हैं, मिस्टेक्स हो जाता है, लेकिन अपने कंसिस्टेंट हार्डवर्क से उन्होंने सबके इंटेलिजेंस को बीट किया। तो आपको कंसिस्टेंटली, बहुत कंसिस्टेंटली मेहनत करनी है। और एक फॉर्मूला मैं आपको बता देता हूँ, 1 year ऑफ कंसिस्टेंट वर्क इज इक्वल टू 1 सीट इन आईआईटी। ठीक है, तो इस फॉर्मूला को ध्यान रखिए और भूल जाइए कि मैंने 11th वेस्ट किया है। उस मेंटालिटी से आप बाहर आइए। आपने 11th वेस्ट कर दिया, कोई बात नहीं, अब से पढ़ना शुरू करिए, क्योंकि किसी भी काम की शुरुआत का सबसे अच्छा मौका या तो बीता हुआ कल होता है और दूसरा सबसे अच्छा वक्त आज होता है। तो कल अगर आपका खराब हो गया तो आप आज शुरू कर सकते हैं। इसी मोटिवेशन के साथ मैं इस वीडियो को ख़त्म कर रहा हूँ। अपने शेयर्स के साथ, फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। अगर किसी और को इस वीडियो की ज़रूरत है तो आप यहाँ तक देख रहे हो तो आई एम श्योर आप कुछ ना कुछ बहुत अच्छा कर लोगे। मेहनत करो। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। इफ यू लाइक द वीडियो प्लीज लाइक इट, सब्सक्राइब द चैनल। थैंक यू।